अस्सलाम वालेकुम। जी तो दोस्तों कुछ दोस्तों का हमारे साथ सवाल होता है या कमेंट्स बॉक्स में कहते हैं कि जी इसकी सर्विस कोई नहीं होती, इन्होंने बस ऐसी ड्रामेबाजी शुरू की हुई है। तो जी आपको दिखाते हैं कि ये मशीन कितनी गंदी है। तो जब ये इतनी गंदी मशीन होती है तो इसकी परफॉर्मेंस पे भी बहुत ज़्यादा फ़र्क आता है। ये देखें, ये बिल्कुल इसके मसाम सारे बंद हैं और ये नीचे से देखें, ये इतनी गंदी जब होगी तो इसकी परफॉर्मेंस पे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है। तो फिर वो स्पिन भी ठीक से नहीं करेगी, वॉश भी नहीं करेगी और कपड़े सही से धोती भी नहीं है।